देखो भाई शेरू सोच रहा है कि बाघ आ गया, एक्चुअली बाघ नहीं आया, मैं आपको बताता हूँ। अब चुप रह जा, पिताजी सो रखे, पिताजी खराटे दे रहे हैं, तू क्यों डर रहा है? बाघ थोड़ी आया भाई। गंगा यहाँ पर मस्त करके भाई अथाना बना रही है, इसने भयंकर मिर्च काट रखी है इसमें। लो बेटा खा लो। भाई साहब अथाने ने बचपन की याद दिला दी है। तो चलो भाई उठते ही बाहर का नजारा देखते तो अरे वाह वाह क्या खूबसूरत नजारा दिखाई दे रहा है पूरे गांव का। तो आइए फिर इसी के साथ नए दिन के साथ नए ब्लॉग की शुरुआत भी कर लेता हूँ। तो हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है? मैं बिल्कुल मस्त और उम्मीद आप लोग जहाँ होंगे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, परिवार के साथ व्यस्त होंगे। मेरा नाम है रविंद्र बाहुगुणा और स्वागत करता हूँ आपका देवभूमि उत्तराखंड के इस खूबसूरत से गाँव धनतरी गांव से। मौसम की बात एक बार फिर से की जाए तो पूरा नीला आसमान, सूर्यदेव दर्शन दे रहे हैं, लेकिन भाई साहब जो जंगलों में आग लगी उस वजह से कुछ नहीं दिखाई दे रहा, कुछ नहीं। और यहाँ की बात किया तो माँ जी क्या करे तू? भांडा और बर्तन भी धुले। माँ जी भांडा और बर्तन एक ही चीज को बोलते हैं, ठीक है? अच्छा एक चीज बता, पिताजी कहाँ है? पिताजी भी थोड़ी देर पहले घूमने गए, यानी कि मॉर्निंग वॉक पे। माँ जी को भयंकर गुस्सा रखा। माँ जी आज क्या बोली तू पिताजी को? काम हुई बोले। माँ बोल रही बोल के क्या फायदा, बोल काम बोल वही है पिताजी को घूमने का, तो गुस्सा आ रहा तेरे को? भाई साहब कल तो बहस हुई, कल तो थोड़ा थम गई थी बहस, लेकिन माँ जी को आज फिर गुस्सा आ गया कि पिताजी फिर चले गए बोले घूमने और टाइम हो गया अभी तक नहीं आए। तो सबसे पहले मैं पाकशाला में जाऊंगा, यानी कि किचन में जाऊंगा, यहाँ देखते हैं क्या हो रहा है। अरे वाह यहाँ तो हमारी गंगा लगी है खाना बनाने पे। गंगा आज खाने में क्या बन रहा? पता नहीं। कैसी लड़की है भाई, खाना खुद बना रही हो, बोल रही पता नहीं बोल जो ही बनेगा। थोड़ा बहुत तो पता होगा। रात भी बची हुई, रात की कड़ी खिलाएगा हमको आज? अबे कल रात मैंने ऐसी फेंक दिया, अभी ताजे ताजे खिलाया यार कुछ। क्या खिलाना? अच्छा बासी खिलाएगी, सब्जी बना रखी है। चल ठीक है, ठीक करता हूँ। चलो भाई बासी कड़ी के साथ आज की ताजा सब्जी भी खिलाई जाएगी। और यहाँ पहले की तरह चूल्हे के ऊपर प्रेशर पे भात चढ़ा रखा है। और कल भाई परेशान लोगों के घर में खाना था तो इसको मैंने मोबाइल दिया कि ब्लॉग बनाना है। हेलो ब्लॉग क्यों नहीं बनाया तूने कल पूरा? शर्म लगी है। शर्म लगी? तेरी बस की नहीं ब्लॉग बनाने की? यह है बाथरूम ब्लॉगर। मतलब ये है कि तुम खाली घर में और बाथरूम में ही ब्लॉग बना सकते हो, पब्लिक के सामने तुम्हारी बस की नहीं कुछ। क्या बोलती है? हैं? पक्का? चलो इसने मान लिया भाई। चल ठीक है। हमारे घर में जब मेहमान नहीं आते तो कुर्सियों के ऊपर कपड़ों को सुखाने के लिए रखा जाता है। और इस कलयुग में कुंभकर्ण का रिकॉर्ड तोड़ने वाला एकमात्र कर्मठ प्रत्याशी ये देखो भाई यहाँ पर मस्त करके सो रखा है। कल मुझे एक शादी में भी जाना है, यानी कि यहाँ से 15-20 किलोमीटर नीचे न्यू गांव है, तो वहाँ एक शादी है। वहाँ एक छोटा भाई है, यानी कि सचिन रावत है उनका नाम, और उनके यूट्यूब चैनल का नाम है यूथिया बॉयज। बहुत अच्छे खासे सब्सक्राइबर है और बहुत तगड़ी वेब सीरीज बनाते हैं भाई। तो उनके बड़े भाई की शादी है, तो उन्होंने बोला भाई आपको आना है बल। मैंने कहा बिल्कुल आएंगे। और उनसे मेरी मुलाकात कुछ महीने पहले ठीक सामने कोनगढ़ गाँव में जो शादी हुई थी, यानी कि गौरव भुला की शादी हुई थी, तो उसकी शादी में उनसे मुलाकात हुई थी। तो जो सचिन भाई है वो गौरव भाई की मौसी का लड़का है। प्रेजेंट टाइम में नोएडा में रहते हैं भाई। बंदे ने अपने दम पे फ्लैट भी ले रखा है और टाटा हैरियर भी ले रखी है। भाई साहब मानना पड़ेगा भाई, जिसके अंदर जज्बा है ना कमाने का वो कुछ भी कर सकता है भाई। जिसके अंदर कुछ नहीं करने की वो भगवान को कोसता है और किस्मत के भरोसे रहता है। कल जब यहाँ से जाएंगे तो सचिन भाई से आपकी मुलाकात कराएंगे। प्रेजेंट टाइम में सचिन भाई के यूट्यूब चैनल पे 3 मिलियन से भी ज्यादा सब्सक्राइबर हैं। कल जाएंगे वहाँ मेहंदी में मस्त करके डांस भी करेंगे। बहुत अच्छा लगता है यार। शहरों में तो बहुत सारे ब्लॉगर है, लेकिन अपने पहाड़ से उठकर अगर कोई उस लेवल तक जाता तो बहुत अच्छा लगता है भाई। तो उनसे पूछेंगे कि पहले क्या करते थे, क्योंकि मैंने उनके बारे में सुना कि पहले गाँव में रहते थे, खूब खेलते थे, लेकिन समय के साथ साथ उन्होंने अपने काम में भी और मेहनत की। आज देखो अच्छे खासे मिलियन सब्सक्राइबर हैं। साथ में नोएडा में बंदे ने अपने दम पे फ्लैट भी ले रखा भाई। वो तो कल ही मिलेंगे उनसे, जरा कल पूछताछ करेंगे भाई कैसे कैसे करके क्या है 2 नंबरी, मतलब 2 नंबरी नहीं, मतलब मेहनत है यार। यूट्यूब पे 2 नंबरी काम कभी नहीं होता भाई, इसमें मेहनत चाहिए, क्योंकि हमसे ज्यादा ऑडियंस समझदार होती है, वो उसी को सपोर्ट करती है जिसके अंदर वो कुछ हुनर देखती है। और हमारे घर के नीचे ठीक यहाँ पर देखो भाई, ये यहाँ पर ये सरसों के फूल कितने खूबसूरत दिखाई दे रहे भाई। मस्त करके पीले रंग के सरसों के फूल खूब खिलखिला रहे हैं। और हाल फिलहाल तो माँ जी का इंजन गर्म हो रहा, पिताजी देख के नहीं। माँ जी भयंकर गुस्सा कर रही है कल से। ए माँ इधर क्यों करे तू पिताजी पे गुस्सा? दरअसल पिताजी जब से यंग बुजुर्ग अंकल बने हैं ना, तब से बिल्कुल यंग लोंडो की तरह लगे हैं घूमने पे। हालांकि हर चीज की फिक्र है, लेकिन अभी ऐसा है कि अभी तो ऐसा है कि पिताजी का बस मॉर्निंग वॉक, इवनिंग वॉक, और पिताजी का बस चले तो नाइट वॉक पे भी चले जाए, लेकिन बाघ का डर है ना। गाइस दिन की 11:30 बज रही, फाइनली पिताश्री भी आ गए हैं घूम के। आइए स्वागत है आपका। How are you? फाइन। आज कहाँ गए थे आप? आज मैं थोड़ा से वॉक करके आया हूँ। ये क्या लाया हाथ में आज? ये वो है पपीता है, और पेट के लिए जो है। अच्छा। तो पपीता खाने से जो पेट ठीक रहता है। तो माँ जी आज भी गुस्सा हो रहा है कि पिताजी वाला आज भी फिर चले गए। ओ यार वही है, अब क्या करें अब जो है। ए माँ आगे पिताजी बताओ।
अच्छा ये कढ़ाई भी लाए पिताजी ने, तो इसीलिए माँ जी आज शांत है, नहीं तो माँ जी कुछ ना कुछ बोलती आज। पिताजी को पता था कि कुछ ना कुछ शांत करने ले जाना पड़ेगा है। बुढ़ी वैसे भी अशांति है। शांत तो वैसे भी नहीं है, क्योंकि अशांत खुद भी अशांत रहेगा फिर हमें भी अशांत करेंगे। तो होती है ना बाबा, कुछ काम कैसे करो, मैं भी लाऊं एक भैंस, तुम बांधो एक मैं बांधता हूँ, वाली बात तो वो ये है करो। हम सिखाओ ढंग से और हम क्या कर रहे हैं, हम बेढंग से खा रहे हैं। काम करो। अब बेटा नहीं, कभी 12 बजे कभी 3 बजे वो तो 3 बजे जैसा खाना बन रहा है वैसे खा रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं खाने का टाइम है। फिर। अरे हो गया बहुत हो गया, क्या बात है, कल से डेली लड़ाई कर रहे हो। यार वैसे बुढ़ी नहीं बुढ़ी जो है रोज लड़ती है, रोज जो है। इसके भी है। पपीता खा, पपीता है माओ पपीता। कभी नहीं खाओगे। केक खाओ तो नहीं, केक अगर चाहिए। तक गंगा लो तो चलो भाई पिताजी ने यहाँ पे मस्त करके कढ़ाई ला रखी है, तो इसीलिए माँ जी आज शांत है, नहीं तो माँ जी आज गुस्सा होती। पिताजी ने आज दिमाग लगाया, फंस करके कढ़ाई ला दिया। 1 किलो घी दिलाए। 1 किलो घी लाया, अरे वाह, आज पिताजी ने पूरा दिमाग लगाया भाई। पिताजी को पता था कि आज भी लेट हो गई है, पिटाई हो जाती। देखो पिटाई हो गया वो। नहीं अब नहीं होगी, बस अगर आप घी और कढ़ाई नहीं लाते पिटाई होती। अच्छा हाँ साले फिर तो ये जब नहीं आएंगे तब पिटाई होती है। आज ये गुस्सा तो होता है बाबा, हाँ। खाना खाना टाइम से लाना ना खाना, बस अगला दिन काम भी करने है ना। ये मेरी माँ बड़ा हुआ है भाई कसम। चलो भाई बढ़िया करके पिताजी भी आ गए, क्यों बताए। अब देखो भाई पिताजी आए, लेकिन भाई इस कुंभकर्ण पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा भाई। इसके बारे में 2 शब्द बोल दो पिताजी। 2 शब्द क्या बोलना यार बेटा, 2 शब्द तब बोलते ना अगर वो खड़ा उठा होता, सोया हुआ है, उसको नींद फूट गई ज्यादा देर। क्या लग रहा है घर का नाम रोशन करेगा। राम तो रोशन कर ही रहा हो तो कम है, वो सो के रहता है, किसी को अंदर नहीं बढ़ने देता है, अगर कोई भला भी आ रहा है तो उसको भी भगा देता है। हम तो रोशन ही है, क्योंकि फिर तो नाम ऐसा हो रहा है और भी रोशन हो जाएगा। किसी को एक आध दांत मार दे तो और भी नाम रोशन हो जाएगा। फिर तो दुनिया में जाए कि फलाने का कुत्ता हमें काट रहा है, तो नाम ही रोशन कर रहा है बेचारा। कुछ मत बोले इसको सोए रहने दो। हाँ भाई तेरी तारीफ में पिताजी ने बहुत शब्द बोल दिए भाई, अब उठना मत बिल्कुल भी। चलो भाई पिताजी की आंखों में आई ड्रॉप डाला जा रहा है। अब भाई भले 17-16 की बता रही पिताजी, लेकिन उम्र तो भाई दिखा रही है। अब उम्र तो 15 की हुई, 15 की है? नहीं 15 की नहीं बताई, आंखें बिल्कुल ठप हो गए अब। आंखें तो आँख खुलवाने की उम्र हो गया अब। आंखें तो बच्चों की भी खुल रही है आजकल। अच्छा बच्चों की ज्यादा खुल रही है। अच्छा चलो ठीक है ठीक है। और देखो भाई माँ जी आज पनियारा गई और पनियारा से ठंडा पानी लेके आ गए गागर में। माँ जी का भयंकर है टर्बो इंजन, पता नहीं चलता कब पानी लाया। पिताजी क्या बोलना चाहोगे माँ जी के लिए। टर्बो इंजन जो है ना, रात को दर्द करता है, रात को चिल्ला चिल्ला के कटती है, अरे मेरे यहाँ दर्द हो रहा है, यहाँ दर्द हो रहा है, सुबह को जो इंजन ठीक हो जाता है। क्या पानी लाया? स्वाद पानी ला दिया माँ जी ने। पिताजी माँ जी ने स्वाद पानी ला दिया। क्या क्या उसमें डाला हुआ, नमक तो सुंदर पानी है। सुंदर पानी है, तो पिला दो जरा सा अपने हाथों से जो स्वाद पानी ला दिया माँ जी ने। स्वाद है। हाँ मतलब खाना खाने की जरूरत नहीं, अब ना ना पानी में स्वाद आ रहे हैं यहाँ। क्या करें सब, ये जो है अंदर जो है जैसे धान वगैरह, पानी से ही पेट भरो, स्वाद है बिल्कुल। हाँ जी यहाँ भीड़ लग जाएगी, स्वाद पानी पीजिए। हमारे ऑडियंस जितने भी है ना, स्वाद पानी सुन के ना सब आ जाएंगे यहाँ। सही बात है। हाँ खाने की भी जरूरत नहीं है, पानी पियो स्वाद आएगा बिल्कुल जो है। तो माँ जी ने जो धारे से पानी लाया था स्वादिष्ट पानी, वो पिताजी को दे दिया है। धन्यवाद, अरे मेरे को भी दे दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। आ रहा पिताजी, स्वाद आ रहा है। नमक मिर्च बिल्कुल ठीक पड़ा हुआ है एकदम, इतना स्वाद है ना। ठंडा ठंडा धारा का पानी पीने के बाद अब बारी आ गई गर्मा गर्म खाना खाने की। तो सभी लोग चलते हैं लकड़ी वाले किचन में खाना खाने के लिए। तो सबसे पहले पिताजी जो बाहर पे नल लगा रखा उसमें हाथ धुल रहे हैं, क्योंकि अन्न ग्रहण करने से पहले हाथ धुलना जरूरी है, नहीं पिताजी? पवित्र वा सर्वस्तांग तो यह श्वेत पुंडरीकाक्ष शबाही अभ्यंतरा। बाबा पता नहीं क्या बोला। शुद्धिकरण अच्छा शुद्धि हो गया, चलो फिर अंदर। पिताजी ने अपने मंत्रों से शुद्धिकरण भी कर दिया है। और माँ ने सबके लिए यहाँ पर थाली रख दी है, साथ में 4 कटोरी, 3 थाली, 1 थाली किनारे उसके ऊपर गिलास रखा हुआ है। पता ही नहीं चल रहा माँ जी किसके लिए कैसा खाना रख रही है। और साथ में पिताजी ने यहाँ पर 1 किलो घी लाए। पिताजी क्या रेट पड़ेगी, कितना बता दो? 1000 का। तो देखो भाई पहाड़ों में 1000 रुपए किलो घी मिल रहा है। तो कभी मतलब घी बहुत सस्ता मिलता था, नहीं पिताजी? इससे क्या पता चलता है पिताजी? इसमें ये पता चलता है दानेदार हो तो अच्छा, दानेदार हो तो अच्छा, और खुशबू
नहीं गलत, इससे ये पता चलता है 1000 रुपए किलो घी जो मिल रहा है सब लोगों ने भैंस पालना बंद कर दिया है। अच्छा अच्छा, हाँ। क्यों? अब घी खून से महंगा होगा। पलायन, है ये पलायन का दंश। सही बात है भाई। तो सबसे पहले घी लाए तो पहले अपने लिए निकाल रहे पिताजी। चलो भाई ये है घी जो कि 1000 रुपए किलो लाए पिताजी ने। और आज की जो सब्जी है ये है आलू गोभी मटर की सब्जी और ये थोड़ा बहुत जला भी रखी भाई। तो पिताजी कैसी लग रही जली हुई सब्जी? बहुत बढ़िया, बुजरानी होने। बुजराड़ी यानी कि जली हुई है। गंगा और अनीता तो अभी अंदर है, वो पता नहीं क्या कर रहे हैं। पहले मैं और पिताजी भचका लेते हैं, उसके बाद वो आएंगे। बोला मैंने आवाज दे दी, वो आ नहीं रहे। तब तक पिताजी को भूख लगे नहीं बताए। पिताजी भूख कंट्रोल नहीं कर पाते भाई। हाँ तो माँ जी गंगा को आवाज दे रही, पिताजी सोच रहे कि पिताजी को डांट रहे। हाँ पिताजी एकदम डर रहे हैं। डरना पड़ता है बेटा। अब मैं भी डरता हूँ। चलो चलो चलो, सपने में डरते हैं। ऐसा लगता है जैसे बुढ़ी मेरे साथ झगड़ा था। नहीं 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 करे आपकी बुढ़ी झगड़ा नहीं करे, घबराओ मत। तो दिन की लगभग 1 बज रही और फाइनली खाना हमने आधा घंटा पहले खा लिया था। पिताजी तो अंदर आराम कर रहे हैं। और यहाँ की बात किया है तो गंगा यहाँ पर मस्त करके भाई अथाना बना रही है। अथाना भाई हमारे पहाड़ों में बहुत फेमस है भाई। ये जो लाल फूल है ये है बुरांस के फूल। अथाना बनाने के लिए बुरांस के फूल काटने पड़ते हैं, साथ में पालक काटना पड़ता है, साथ में धनिया, साथ में राई, लहसुन और यहाँ ये नींबू भी ला रखा इसने ताकि थोड़ा खट्टापन आ जाए। तो सबको काट के एकदम मिक्स करते हैं, फिर इसमें थोड़ा घर का नमक मिलाते हैं, लाल मिर्च भी काट के डालते हैं और उसके बाद बनता है अथाना, जो की सबसे स्वादिष्ट और सबसे पौष्टिक होता है भाई। हर प्रकार के विटामिन मिनरल्स उसमें होते हैं। और जो अथाना है वो शिवरात्रि के बाद ही खाते हैं, क्योंकि अथाना बनाने के लिए मेन चाहिए उसमें बुरांस के फूल। और बुरांस के फूल हमारे पहाड़ों में तभी खाते हैं जब शिवरात्रि हो जाती है, क्योंकि बुरांस का फूल जो होता है सबसे पहले भगवान शिव जी को चढ़ाया जाता है शिवरात्रि के दिन। उसके बाद ही सभी लोग उसको खाना शुरू करते हैं। अब ये सारा मिक्स कर दे, इसके बाद इसको चाकू से बारीक काटेंगे, फिर उसमें हल्का घर का नमक मिलाएंगे, तब हो गया अथाना तैयार। और इसको काटने का काम कर रही है माँ जी। माँ जी इसको काट के बारीक कर रही है। अब देखो भाई शेरू सोच रहा है कि बाघ आ गया। एक्चुअली बाघ नहीं आया, मैं आपको बताता हूँ घुराने की आवाज कहाँ से आ रही। उसने घुराने की आवाज सुनी तब जाके उठ गया वो एकदम। अब चुप रह जा, पिताजी सो रखे, पिताजी खनाटे ले रहे हैं। तू क्यों डर रहा है? बाघ थोड़ी आए भाई, और पिताजी खनाटे ले रहे हैं। फालतू लगा वहाँ भ्याऊ भ्याऊ भ्याऊ। दिन तो फिर कौन बाघ आएगा तेरे को खाने? हैं हद यार, जा सो जा। पिताजी खराटे मार रही है, वहाँ लग गया भौंकने। अभी बाघ नहीं है, पिताजी खराटे मारे अंदर। भाई साहब ये सो रखा था, पिताजी ने जैसे अंदर खराटे मारने शुरू किए, इतने सोचा बाघ आ गया, वो एकदम लग गया वहाँ भौंकने। तो चलो भाई अथाना बन के तैयार हो गया और बाकी सबके बांटे लगाए जा रहे हैं। सबसे पहले मैं उठाता हूँ इसको। वाह ये है भाई अथाना। पहले गाँव में सभी लोग एक जगह पे बैठ के अथाने का आनंद लेते थे भाई। तो गाँव में कोई है ही नहीं, तो हम ही खा लेते इसको। और मुझे याद है जब हम छोटे छोटे थे ना, दादी लोग जब अथाना बनाते थे ना, तो भाई साहब उसमें इतनी मिर्च डालते थे ना कि हम एक बार खाते थे, उसके बाद बार बार पानी पीते थे भाई। अथाने को देख के बहुत सारी यादें ताजा हो गई। कितनी मिर्च लग रही बहुत ज्यादा है? इसने भयंकर मिर्च काट रखी। इसमें लाल मिर्च कितनी काटी? 3 लाल मिर्च काट दी। बाबा भाई साहब इसने काट रखी लाल मिर्च, इसीलिए गले पे लग रही भाई। भाई साहब इतनी मिर्च लग गई। लो बेटा खा लो थोड़ा। इसने पेटा ला दी मेरे लिए, धन्यवाद। भाई साहब अथाने ने बचपन की याद दिला दी भाई। ऐसे संस्कारें मार देते हम अथाना खाने के बाद, उसके बाद गुड़ ढूंढते थे। तो चलो भाई 1-2 घंटे खूब फचोड़ के सोने के बाद पिताश्री उठ गए। पिताजी पता है आपने कितना बड़ा काम किया आज? आपने शेर को डरा दिया अपने खराटे से। जैसे आपने घुराना शुरू किया उसने सोचा बाघ आ गया, भौंकने लग गया। मैं अंदर आया, अरे बाघ तो यहाँ सो रखा है। हैं कसम से भौंकता रहा कंटिन्यू। चैन थोड़े से हराम करना था। आया उसने बोला दिन ही में आ गया आज। वो ज्यादा सोने वाला बढ़ गया ना, थोड़ी फुर्ती आ जाएगी। तो मतलब जब शेरू सोया रहेगा तब तक आप खराटे मारोगे, वो उठ जाएगा एकदम। वो उठेगा इधर उधर भागेगा। हैं तो आलसी बन गया बहुत ज्यादा। चलो आपकी खराटे डरा दे उसको आज। हाँ बस नहीं तो बहुत खुश खबर। रात की अभी 8:30 बज रही है। बाहर तो भाई भयंकर वाला अंधेरा हो रखा है। और बाकी यहाँ की बात क्या है, तो अपना जो शेरू है खतरनाक एग्रेसिव मोड में अभी एकदम अलर्ट हो रखा है। सीधे लकड़ी वाले किचन में चलते हैं। तो यहाँ क्या हो रहा है? यहाँ पक्का गंगा होगी। हेलो गंगा, क्या बना रहे आज खाने में? खाने में हाँ रोटी और मटर बनाई, मटर पनीर। पनीर। हाँ पनीर ठीक है। आज के खाने में रोटी और मटर पनीर है। चलो भाई काफी समय बाद मटर पनीर देखने को मिले भाई, अब खाने को मिलेंगे थोड़ी देर बाद। चलो भाई लकड़ी वाले किचन में माँ जी और पिताजी भी आ गए हैं। और पिताजी ने तो मोबाइल पे यहाँ भारत और न्यूजीलैंड का T20 फाइनल वर्ल्ड कप लगा रखा है। हाँ कौन जीत रहा है अभी? अभी तो भारत का ही चांस लग रहा है। हाँ पहली इनिंग चल रही ना, अभी तो ठीक ठाक खेल रहा है इंडिया, लेकिन क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है। क्यों? चौका लग गया। चलो बढ़िया। परसों क्या हुआ कि इंग्लैंड जब ऐसा लग रहा था कि हार गया एक तरफा, लेकिन लास्ट में कितना भयंकर फंसा मैच। मतलब 254-55 भी चेज होने वाले थे भाई, बाल बचे उस दिन। ये विकेट गिर गया। विकेट गिर गया? आप तो बोल रहे चौका लग गया। नहीं, वो दे गया। चले गया?
ओहो। तो चलो भाई, क्रिकेट में धक धक भी होता रहता है। अभी तो इंडिया की इनिंग है, सेकंड इनिंग में और ज्यादा धक धक होगा जब न्यूजीलैंड की बैटिंग आएगी भाई, क्योंकि होता है ना भाई, कहीं चौका छक्के लग रहे तो धक धक होगा, विकेट जाए तो खुशी मिलेगी। तो चलो भाई, रात का खाना भी मिल गया और आज के खाने में मटर पनीर, साथ में नानी ने जो मक्खन दे रखा वो भी दे दिया है। और माँ जी खाए अब? है तू भी खा लिया भाई? हाँ। और यहाँ की बात किया तो पिताजी कैसा हो रहा स्वाद? बहुत बढ़िया, मजा आ रहा? चलो ठीक है। तो पिताजी तो लग गए भचकाने पे, पिताजी को भयंकर भूख लग रही है और उसके बाद नींद भी लग रही नहीं। हाँ तो चलो भाई, मैं भी खाना खा लेता हूँ, साथ में वहाँ पर वर्ल्ड कप देख रहे हैं अभी। अगर ठीक ठाक खेलेगी इंडिया तो भाई भूख बढ़ रही है, अगर थोड़ा विकेट जा रहा है तो बिल्कुल भूख घट रही है भाई। अभी खतरनाक मैच है भाई। चलो दोस्तों, मस्त करके खाना भी खा लिया। और बाकी इंडिया ने परसों सेमीफाइनल में इंग्लैंड के खिलाफ 253 रन बनाए थे और आज तो 255 बना लिए भाई, यानी कि 2 रन आगे भाई। बाकी देखते हैं क्या होता है। पहली इनिंग तो बहुत मजेदार रही, आई होप दूसरी इनिंग भी मजेदार रहेगी। अब फाइनल मैच है भाई, जुगड़ी धक धक होती रहेगी भाई। अब बाकी देखते हैं क्या होता है, क्रिकेट जब शुरू होगा उसके बाद ही देखेंगे। बाकी आज की वीडियो को मैं भी इतना रखता हूँ। उम्मीद है आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और अपने भाई को ऐसी प्यार दो जैसे आप दे रहे हैं। मैं रविंद्र बाहुगुणा मिलता हूँ अगले एक और मजेदार ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय देव, मोहम्मद उत्तराखंड, बाय बाय, गुड नाइट, टेक केयर।